أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ونزلنا من السماء ماء مباركا فأنبتنا به جنات وحب الحصيد والنخل باسقات لها طلع نضيد رزقا للعباد وأحيينا به بلدة ميتا كذلك الخروج كذبت قبلهم قوم نوح وأصحاب الرس وثمود وعاد وفرعون وإخوان لوط وأصحاب الأيكة وقوم تبع كل كذب الرسل فحق وعيد أفعينا بالخلق الأول بل هم في لبس من خلق جديد اور ہم نے آسمان سے بابرکت پانی برسایا اور اس سے ہم نے باغات اور کٹنے والے کھیت کے غلے پیدا کیے اور کھجور کے بلند و بالا درخت جن کے خوشے تہ بتہ بندوں کی روزی کے لیے اور ہم نے اس کے ذریعے مردہ شہر کو زندہ کر دیا اسی طرح قبروں سے نکلنا ہے ان سے پہلے قوم نوح نے کنویں والوں نے سمود نے عاد و فرعون نے لوط علیہ السلام کے بھائیوں نے ایکہ والوں نے اور قوم تبا کے لوگوں نے جھٹلایا ہر ایک نے رسولوں کو جھٹلایا تو میرا وعدہ عذاب ان پر صادق آ گیا کیا ہم پہلی بار پیدا کرنے سے تھک گئے بلکہ یہ لوگ نئی پیدائش کی طرف سے شک میں ہیں سورہ قاف آیت 9-15 کا ترجمہ کیا گیا اللہ تعالیٰ نے دوبارہ پیدا کیے جانے کے دلائل بیان کرتے ہوئے ارشاد فرمایا کہ ہم نے آسمان سے بابرکت پانی اتارا آسمان سے اترنے والا پانی بابرکت ہوتا ہے اور اس کی برکتیں اتنی ہے کہ ہم ان کو شمار نہیں کر سکتے اللہ جس کو بابرکت کہے اس کی برکت کی انتہا کیا ہو سکتی ہے اللہ نے کہا کہ ہم نے اس کو تھوڑا تھوڑا اتارا تو بارش کے قطرات اترتے ہیں منوں اور ٹنوں کی شکل میں یہ بارش نہیں اترتی یہ اللہ تعالیٰ کا انتظام ہے کہا کہ فأنبتنا به جنات وحب الحصید اس پانی کے ذریعے سے ہم نے باغات اگائے اور کٹنے والے کھیتوں کے غلے اگائے زمین پر جو درخت اور پودے اگتے ہیں وہ دو قسم کے ہوتے ہیں کچھ تو وہ ہوتے ہیں جو اپنی جگہ پر قائم ہوتے ہیں اور لوگ ان کے پھل پھولوں اور دوسری چیزوں سے استفادہ کرتے ہیں اور دوسری قسم کے پودے وہ ہوتے ہیں کہ جن کو کاٹا جاتا ہے اور کاٹ کر ان سے دانے اور غلے حاصل کیے جاتے ہیں اللہ نے دونوں قسم کے درختوں اور پودوں کا ذکر کیا کہا فأنبتنا به جنات ہم نے پانی کے ذریعے سے باغات اگائے یعنی ایسے درخت جو اپنی جگہ پر قائم رہتے اور ان کے پھلوں سے فائدہ اٹھایا جاتا ہے وحب الحصید اور کٹنے والے غلے بھی ہم نے اگائے اور آگے خاص طور پر ایک درخت کا ذکر کیا کہ وہ نخل باسقات اور کھجور کے اونچے اونچے درخت بھی ہم نے اگائے تو یہ عربوں کے لیے خاص اہمیت رکھنے والا درخت ہے جو ان کے نگاہوں کے سامنے خاص طور پر ہوتا تھا اور پھر اس کی افادیت بھی
बहुत है। जैसा कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक मौके पर बयान करते हुए कहा कि दरख्तों में से एक दरख्त वो है कि जिसकी मिसाल मुसलमान किसी है, मोमिन किसी है, कि जिससे फ़ायदे के अलावा कोई और चीज़ हासिल नहीं होती, तो उसके एक एक जुज से और एक एक हिस्से से फ़ायदा उठाया जाता है। तो ये दरख्त है और नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसके फल के सिलसिले में बहुत सारी बातें इरशाद फरमाई है। तो वो सारी चीज़ें हैं, ख़ास तौर पर इसलिए जिक्र किया, कहा लहा तलउन नदीद, उसके जो खोसे होते हैं ना तह बतह होते हैं, एक के ऊपर एक चढ़े होते हैं। का रिस्क लिल इबाद, तो ये बंदों की रोज़ी के लिए ये जो दो किस्म के दरख्त और बतौर ख़ास खजूरों का जो दरख्त है, इनको अल्लाह ने किस लिए पैदा किया, तो बंदों की रोज़ी के लिए। का वह अहयैना बिही बल्दतन मैता, जिस तरह हमने पानी के ज़रिए से इन सारी चीज़ों का इंतज़ाम किया है, उसी तरह इस पानी के ज़रिए से हम मुर्दा ज़मीनों को ज़िंदा कर देते हैं। तो इन सारी चीज़ों को पैदा करने वाला जो है, क्या वो दोबारा ज़िंदा करने पर कादिर नहीं होगा? और जो मुर्दा ज़मीन को ज़िंदा कर सकता है, क्या उसे इस बात की कुदरत नहीं होगी कि वो मुर्दा इंसान को ज़िंदा कर सके? तो अल्लाह मुर्दा ज़मीन को जिस तरह ज़िंदा करता है, उसी तरह वो मुर्दा इंसान को भी ज़िंदा करेगा। कहा कदालिकल खुरूज, इसी तरह दोबारा निकलना होगा कब्रों से, जैसे ज़मीन से पौधे नबातात वगैरह निकल आते हैं ना, उसी तरह तुम भी निकल आओगे। का कद्दबत क़ब्लहुम क़ौम नूह, तो जिस तरह तुम मानने के लिए इसको तैयार नहीं हो, इस बात को मानने के लिए तैयार नहीं कि इंसानों में से कोई रसूल आ सकता है, और जिस तरह तुम इस बात को मानने के लिए तैयार नहीं कि मरने के बाद दोबारा ज़िंदा किया जाएगा, फ़ुदूल की बातें समझते हो ना, तो तुमसे पहले भी इस किस्म के लोग गुजर चुके हैं। कद्दबत क़ब्लहुम क़ौम नूह व असहाब अर्रस्सी व थमूद, तो उन सारी कौमों का तकरीबन जिक्र किया अल्लाह ताला ने कि जिन पर अल्लाह ताला का अदाब आया झुटलाने की बादाश में, कहा कि इन सबों ने तुम्हारा तरीक़ा तुम्हारी रविश अपनाई, तो क्या हुआ इनके साथ? कहा फ़हक़ वईद, मेरी जो वईद है ना और अदाब लाने का जो वादा है वो पूरा हो गया इनके हक़ में, और ये सब के सब तबाह कर दिए गए। तो दलाइल के ज़रिए से समझाया गया और फिक्र करने की दावत दी गई, और इस अंदाज़ से भी समझाया गया कि ये जो तरीक़ा अपना रहे हो ना छुटाने का, ये अच्छा नहीं है तुम्हारे लिए, तुम भी अगलों की तरह रुखसत कर दिए जाओगे, हलाक और बर्बाद कर दिए जाओगे। तो उनके लिए तंबीह और नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए तसल्ली कि घबराना नहीं चाहिए, ये तो होता रहा है, पिछले अंबिया किराम अलैहिस्सलातु वत्तस्लीम के साथ भी ऐसा होता रहा है। आगे अल्लाह ने कहा अफ़ईना बिल खल्क़िल अव्वल, ये बतलाओ कि क्या हम पहली तखलीक से आजिज आ गए? कुरान करीम ने दोबारा पैदा किए जाने के मसले को कई अंदाज से साबित किया है। तो अभी पानी के ज़रिए से मुर्दा ज़मीन को ज़िंदा करने की बात हुई, इसी तरह हमने पिछली आयतों में ये बात देखी कि इस कायनात की जो बड़ी बड़ी मखलूकात हैं उनका जिक्र अल्लाह ताला ने फरमाया, और उनकी तखलीक के ज़रिए से इंसान की तखलीक पर दलील फराहम की। एक अंदाज़ ये भी है कि ये पूछा अल्लाह ताला ने कि तुमको ये बात क्यों मुश्किल मालूम होती है कि अल्लाह ताला इंसानों को दोबारा ज़िंदा करेगा, क्यों, जबकि वो अल्लाह ही तो है कि जिसने तुमको पहली मर्तबा पैदा किया। तो पहले तो तुम कुछ भी नहीं थे, कुछ नहीं थे, फिर अल्लाह ने तुमको वजूद बख्श दिया। तो जो अल्लाह पहली मर्तबा वजूद बख्शने वाला है, उसके लिए ये क्यों मुश्किल हो गया है? क्या पहली मर्तबा उसे परेशानी हुई? आसमान और ज़मीन को पैदा करने के सिलसिले में, तुमको पैदा करने के सिलसिले में, या किसी भी चीज़ को पैदा करने के सिलसिले में, क्या वो थका, क्या वो आजिज़ हुआ? नहीं हुआ। तो जब पहली मर्तबा आजिज़ नहीं हुआ तो दूसरी मर्तबा भी नहीं, तो पहली मर्तबा के सिलसिले में तुमको शक नहीं होता, इसलिए कि पहली मर्तबा के सिलसिले में तुम्हारे मफादात
जुड़े हुए नहीं है उनसे, तो उनके सिलसिले में न सोचते हो, न मुश्किल पर गौर करते हो कि कैसे पैदा किया वगैरह वगैरह। लेकिन दोबारा पैदा करने की बात आती है ना, वल्लुम फी लबसिम मिन खल्क़िन जदीद, नई तख्लीक के सिलसिले में फिर ये शक में, इल्तिबास में और शुबा में पड़ जाते हैं। तो क्यों पढ़ते हैं ये? तो इसलिए नहीं कि समझ में नहीं आने वाली बात है, इसलिए नहीं कि ये इम्कान की बात नहीं है, इसलिए कि ये इंसान की ख्वाहिशात के ख़िलाफ़ है। और अगर वो ये तस्लीम कर ले के नहीं जवाबदेही कर ली है, मर कर फिर उठना है, तो फिर तो रोंगटे खड़े होंगे, और शरारतें जो इंसानों की तरफ से की जाती है वो शरारतें ख़त्म होंगी या कम हो जाएंगी। मुख्तसर तौर पर क्या है कि ख्वाहिशात के पीछे चलने का दरवाज़ा बंद हो जाएगा। तो ये नहीं चाहते कि अपनी ख्वाहिशात से रुके, और ये नहीं चाहते कि ये जो आज़ादाना ज़िंदगी जी रहे हैं उस ज़िंदगी में किसी किस्म की रुकावट पैदा हो। इसलिए बेहतरीन रास्ता क्या है कि ना मानो, ना मानो, ना जिम्मेदारी का एहसास हो, ना ख्वाहिशों से दस्तबरदारी की कोई बात कबूल करनी पड़े। तो ना मानेंगे ना जिम्मेदारी अदा करेंगे, लेकिन मानो या ना मानो बात तो पेश आने वाली है, और जवाबदेही तो है। तो जवाबदेही है, इसी को पूरी तफसील के साथ अल्लाह ने अगले रुकू में बयान फरमाया है। इंशाअल्लाह गुफ्तगू होगी। अल्लाह से दुआ की मादों को समझने और उससे काम लेने की तौफीक मरहम फरमाए। आमीन व आखिरु दावाना अल हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन।